अब कश्मीर में गुलमर्ग और सोनमर्ग तो हर कोई जाता है, लेकिन मैं आपको कश्मीर की 6 ऑफबीट लोकेशन बताऊंगा जो कि बहुत ही खूबसूरत है। नंबर 1, सिंथन टॉप। यहाँ आपको देखने को मिलेगा शानदार व्यू और यहाँ तक पहुंचने के भी रास्ते काफी लाजवाब है। नंबर 2, अहरबल। यहाँ के वाटरफॉल इस जगह को काफी यूनिक बनाते हैं। नंबर 3, गुरेज वैली। अगर से आपको गुलमर्ग और सोनमर्ग के भीड़ भाड़ से बचना है तो ये जगह आपके लिए परफेक्ट है। नंबर 4, बैसारन, जिसे इंडिया का मिनी स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है और यहाँ के बड़े बड़े बुग्याल इस जगह को काफी सुंदर बनाते हैं। नंबर 5, कोकरनाग। यह जगह अपने नेचुरल स्प्रिंग और बोटनिकल गार्डन के लिए फेमस है। नंबर 6, दुधोत्री। यहाँ के बड़े बड़े गार्डन और ये सुंदर नदियां एक ब्रेथ टेकिंग व्यू देते हैं। अगर से आप कश्मीर आने का प्लान कर रहे हो तो हमारे यह पैकेज लेकर भी अपना ट्रिप प्लान कर सकते हो।